लो चलो अल्हम्दुलिल्लाह वकफा वसलाम अला इबादिहिल्लज़ीन इस्तफा अम्मा बादु अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम इन्ना आतैनाकल कौसर फसल्ली लिरब्बिका वन्हर इन्ना शानियका हुवल अबतर सदकल्लाहु मौलाना अज़ीम। मोहतरम साथियों, साड़ी जमात दे बड़े बुजुर्ग सन हाजी मोहम्मद शफी साहब रहमतुल्लाह अलैह, उन्हां दा दोतरा फौत हो गया है खुरने आले दे करीब। मैं उत्थों आया ही सां, मौलाना शेरे पंजाब दा फोन चला गया भाई मैं आदल गाड़ है किथे, मैं अल्लाह करे अदल कायम हो जाए। आदल गाड़ तो है इतने अदल ही होंगे होना है। अदल ही चलता पाया है तो कह लगे चलना है आना है तुसी। मैं क्या मुंडिया काटो गड्डी चलिए तो कह लगे ताड़े पुराने साथी तुहानू याद करते हैं। वाकई मेरा आन जान इत्थे बड़ा रहा, जो मस्जिद नहीं सी उदों भी रहा। मैनू तारीख याद है, बाबा जी रहमतुल्ला अलैह वो कल्ला ही जमात सी, जिथे जी करना गल कर देनी उहदा सेवा सी। लेकिन इलम कम या ज्यादा ये अल्लाह की देन है। मेरा तजर्बा यह है जिथे इलम कम होवे उथे गवेल ना होवे तो जमात नहीं बनती। अल्लाह पाक इलम कम होवे तो गवेल होवे फिर जमात बन जी। साथियों ये उम्र का निचोड़ है, अल्लाह का फजल है। वो मरहूम हर कॉन्फ्रेंस की जीनत होता सी, पुछ के जाना आप मोहम्मद साहब बैठा है यदि अल्लाह बख्शे चिट्टी दाड़ी हो गई है। ये लोग बड़ी प्यार नाल जाते सन। अल्लाह पाक इस जगह नूं बरकतां नाल भर दे। इत्थे अल्लाह पाक किताबो सुन्नत दा नूर पैदा कर दे। मैं इश्तिहार पढ़िया, मैनूं आदत है इश्तिहार पढ़न दी। माशाअल्लाह देखदा कि दिलचस्पी ना किसी ने छुपाया कि गलाया, ये मेरी आदत है। क्योंकि सारी उम्र हो गई आप इश्तिहार लाने, तो मैं क्या कि शेरे पंजाब और मनादर इबने मनादर, अल्लाह करे इबने मनादर मनादर बन जान। अल्लाह जानता है खानदान अजीब सी। मौरी खुदा बख्श था वाइज रहमतुल्ला अलैह, हाफिज अब्दुल्ला शेखपुरी के दादा सी।
ਪਹਿਲਾਂ ਘੋੜੀ ਦੇ ਉੱਤੇ ਚੜ੍ਹਨਾ ਤੇ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਗੱਡਾਂ ਜੋੜੀਆਂ ਹੋਣੀਆਂ, ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ ਆਉਣਾ, ਨਾਲ ਵਾਦ ਕਰਦੇ ਆਉਣਾ। ਇਹ ਤਬਲੀਗ ਸੀ। ਅੱਲਾ ਪਾਕ ਐਸੀ ਤਬਲੀਗ ਨਸੀਬ ਫਰਮਾਏ। ਯਾਰ ਤੂੰ ਕਹਿ ਦਿਆ ਆਮੀਨ, ਐਵੇਂ ਬੁੱਕਲ ਮਾਰ ਕੇ ਬੈਠਾ। ਤੋ ਮਤਲਬ ਇਹ ਹੈ ਤਬਲੀਗ ਕਰਦਿਆਂ ਕਰਦਿਆਂ ਬਾਬਾ ਰੋਸ਼ਨਦੀਨ ਐਲ ਅਜੀਸ ਹੋ ਗਏ। ਅੱਜ ਇਵੇਂ ਗੱਲ ਆ ਗਈ ਜ਼ਹਿਨ ਚ, ਮੁਨਾਜ਼ਰ ਇਬਨੇ ਮੁਨਾਜ਼ਰ ਤੋਂ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਕਿੱਥੇ ਰਾਮ ਰਾਮ ਕਿੱਥੇ ਟੈਟ ਹੈ। ਮੌਲਾਨਾ ਅਲਾ ਬਖਸ਼ ਸਾਹਿਬ, ਖੁਦਾ ਬਖਸ਼ ਸਾਹਿਬ ਰਹਿਮਤੁੱਲਾ ਅਲੈ ਕਹਿੰਦੇ ਬਾਬਾ ਰੋਸ਼ਨਦੀਨ ਇੱਕ ਬੱਚਾ ਦੇ ਦੀਨ ਵਾਸਤੇ ਕੀ ਕਿਹਾ, ਇੱਕ ਬੱਚਾ ਸਾਰੇ ਦੇ ਕਹੋ ਤੁਸੀਂ ਦਿੱਤੇ ਬੱਚੀਆਂ ਦਿੱਤੀਆਂ, ਹੁਣ ਤੁਹਾਡੇ ਆਦਲਗੜੋਂ ਇੱਕ ਐਡੀ ਕੁੜੀ ਬਣ ਗਈ ਹੈ ਸਾਡੇ। ਅੱਲਾ ਉਸ ਬੱਚੀ ਨੂੰ ਦੀਨ ਦਾ ਖਾਦਮ ਬਣਾਏ। ਤੇ ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਇੱਕ ਬੱਚਾ, ਉਹ ਬੱਚਾ ਕੌਣ ਸੀ? ਮੁਹੱਦਸ ਜ਼ਮਾਨ ਹਾਫਿਜ਼ ਅਬਦੁੱਲਾ ਸਾਹਿਬ ਰੋਪੜੀ ਰਹਿਮਤੁੱਲਾ, ਇਮਾਮ ਅਬਦੁਲ ਜੱਬਾਰ ਗਜ਼ਨੀ ਰਹਿਮਤੁੱਲਾ ਅਲੈਹ ਕੋ ਪੜ੍ਹੇ। ਉਹਦੇ ਬਾਅਦ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਬੇਟੇ ਮੌਲਾਨਾ ਇਸਮਾਈਲ ਸਾਹਿਬ ਦਿਆਲ ਗੜੀਏ, ਉਹ ਇਸਮਾਈਲ ਸਾਹਿਬ ਦਿਆਲ ਗੜੀਆ ਕਹਿ ਦੋ ਰਹਿਮਤੁੱਲਾ ਅਲੈਹ, ਉਹ ਕਹੋ ਯਾਰ ਰਹਿਮਤੁੱਲਾ ਅਲੈਹ ਮਰ ਜਾਣ ਨਾ ਤੇ ਉਦੋਂ ਕਹਿਣਾ ਏਕ ਤਾਰਾ ਔਰ ਟੂਟਾ, ਤਾਰੇ ਤੋੜਦੇ ਰਹਿੰਦੇ ਆ। ਬੇਕਰ ਬੱਲੇ ਉਹ ਹੈ ਸੀ ਨਾ ਭਾਈ, ਮੌਲਾਨਾ ਇਸਮਾਈਲ ਸਾਹਿਬ ਦਿਆਲ ਗੜੀ ਰਹਿਮਤੁੱਲਾ ਅਲੈਹ ਉਹ ਸ਼ਖਸੀਅਤ ਏ ਸਾਡਾ ਅਬਦਸਤਾਰ ਆ ਨਾ ਭਾ ਜਿਹਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਜੀ ਜੀ, ਉਹ ਕਹਿੰਦਾ ਹਾਫਿਜ਼ ਜੀ ਤੁਸੀਂ ਕਦੀ ਆਪਣਾ ਅਬਾਓ ਅਜਦਾਦ ਨਹੀਂ ਬਿਆਨ ਕੀਤੇ, ਸਾਡੇ ਉਸਤਾਦਾਂ ਨੂੰ ਯਾਦ ਨੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਮੇਰਾ ਕੰਮ ਹੈ ਟੋਹ ਲਾਉਣਾ। ਮੌਲਾਨਾ ਇਸਮਾਈਲ ਸਾਹਿਬ ਦਿਆਲ ਗੜੀਏ ਰਹਿਮਤੁੱਲਾ ਅਲੈਹ ਇੱਕ ਸ਼ਾਹ ਅਬਦੁਲ ਰਹੀਮ ਸਾਹਿਬ ਮਖੂ ਵਾਲੇ, ਕਿਤਨੇ ਮੁਨਾਜ਼ਰ ਸਿੱਖ ਮੁਸੰਨਫ ਕਹਿੰਦੇ ਸੀ ਇਹ ਸ਼ਾਹ ਜੀ ਕੋਈ ਮਸਲਾ ਨਾ ਬਿਆਨ ਕਰਨ, ਨਬੀ ਪਾਕ ਦੀ ਦਰੂਦ ਹੀ ਬਣੀ ਜਾਣ। ਐਡੀ ਜ਼ਬਾਨ ਮੌਲਾਨਾ ਸਲਾਹੁੱਲਾ ਮਰਹੂਮ ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰੀ ਸ਼ੇਖ ਉਲ ਇਸਲਾਮ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਦਿਆਲ ਗੜੀਏ ਦੀ ਹਾਰ ਮੇਰੀ ਹਾਰ, ਉਹਦੀ ਜਿੱਤ ਮੇਰੀ ਜਿੱਤ, ਜਾਓ ਉਹਨੂੰ ਲੈ ਜਾਓ। ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਉਹਦੇ ਬਾਅਦ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਬਣਿਆ ਰਣੀ ਕੇ ਮੁਨਾਰੇ ਦੇ ਅੰਦਰ ਹਾਫਿਜ਼ ਅਬਦੁੱਲਾ ਸਾਹਿਬ ਰਹਿਮਤੁੱਲਾ ਅਲੈਹ ਆਏ। ਵਾਹ ਸ਼ੇਖ ਉਲ ਕੁਰਾਨ ਤੈਨੂੰ ਕਿੱਥੇ ਕਿੱਥੇ ਯਾਦ ਕਰਾਂ, ਮੈਂ ਇਸ ਬਸਤੀ ਦੇ ਅੰਦਰ ਮੌਲਾਨਾ ਦੇ ਨਾਲ ਆਇਆ ਸੀ। ਮੁੰਡਿਆਂ ਨੂੰ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਪਤਾ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਹੀ ਹੋਣਾ। ਫਿਰ ਹਜ਼ਰਤ ਦੀ ਤਕਰੀਰ, ਉਹ ਆਪਣਾ ਬਿਆਨ ਆਪ ਹੁੰਦਾ ਸੀ, ਫਰਮਾਨ ਲੱਗੇ ਇਸਮਾਈਲ ਦਿਆਲ ਗੜੀਏ ਦਾ ਪੁੱਤਰ ਹੋਏ ਤੇ ਇਹ ਮੱਝਾਂ ਚਾਰਦਾ ਫਿਰੇ, ਚੀਨੀ ਵਾਲੀ ਮਸਜਿਦ ਜਾ ਕੇ ਇਹਨਾਂ ਦਾਖਲ ਕਰਾਇਆ, ਫਿਰ ਆਲਮੇ ਦੀਨ ਬਣੇ। ਅੱਲਾ ਪਾਕ ਨੇ ਚੌਥੀ ਪੀੜ੍ਹੀ ਹੁਣ ਆਲਮਾਂ ਦੀ ਹੈ, ਇੰਨਾ ਘੱਟ ਹੁੰਦੇ ਹੈ। ਤਾਂ ਮੈਂ ਜਿਹੜੀ ਗੱਲ ਕਰਨ ਲੱਗਾ ਸਾਂ, ਇਹ ਮਸਜਿਦ ਹੁਣ ਆਬਾਦ ਹੈ, ਅੱਲਾ ਇਹਨੂੰ ਆਬਾਦ ਰੱਖੇ। ਇੰਨੇ ਬੰਦੇ ਇੱਥੇ ਹੋ ਜਾਣਾ, ਮੈਂ ਕਰਾਮਤ ਸਮਝਦਾ ਤੁਹਾਡੀ। ਮੌਲਾਨਾ ਇਹਦੇ ਬੰਦੇ ਕਿੱਥੇ? ਅਬਦੁਲ ਬਾਸਿਤ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਇੰਜ ਤਕਰੀਰ ਕੀਤੀ ਜਿਵੇਂ ਉਹ ਸਾਡੀ ਕਾਨਫਰੰਸ ਦੇ ਅੰਦਰ ਕਰਨ ਡਿਆ ਹੁੰਦਾ ਮੁਨਾਰੇ ਪਾਕਿਸਤਾਨ। ਇੰਨਾ ਕੁਰਾਨ ਅੱਲਾ ਬਰਕਤਾਂ ਨਸੀਬ ਫਰਮਾਏ। ਮੌਲਾਨਾ ਸਾਹਿਬ ਇੱਥੇ ਆਏ, ਤਸ਼ਰੀਫ ਲਿਆਏ,
मैं हर वक्त बेफिक्र ते आदमी ने ऐदा पछाणिया जी करो ये एंज करके जिहड़ा हाथ करे ना मैं समझ लिया ये अपना नहीं भी निशाने जिहड़ा कि सलाम अलैकुम ये अपना है। बहुत सारे लोग हजरत ऐदा मुसाफा लै तो मेरा ख्याल है दोबारा याद करते होंगे पिंड वाले शेखुल कुरान इतने आया तो मैं गल बंद करा क्योंकि ताड़ा टाइम मैं ते एवें आ गया ये मुंडे के कहन से तो सिर्फ इस वास्ते मेरे जोटी मैं याद कर मैं कदर करना अपनी जमात का गल खत्म करिए इन्ना आतैना कल कौसर कहो सुभान अल्लाह फिर कहो सुभान अल्लाह ए हाथ चुक के कहो सुभान अल्लाह फिर कहो सुभान अल्लाह अल्लाह अकबर अल्लाह अल्लाह इन्ना आतैना कल कौसर मेरे तेरे पैगंबर हजरत मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दो पुत्र फौत हो गए दो पुत्र हजरत इब्राहिम दा भी लोग की गल करते ने मदीना पाक फौत हो ने लगी समझ इत्थे लई फिरदे ने इन्ना आतैना कल कौसर मेरे तेरे पैगंबर हजरत मुहम्मद कहो सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यार एल दीस दे मदरसिया दे अंदर एक गल है वाज़ा च ज्यादा होनी चाहिए वो की ज़बां ताब वद दर्द हाँ जाएगी सनाए मुहम्मद बवद दिल पजीर ए अल्लाह जिन्ना चिर तक इस जबान मुंह दे अंदर है मैनु तेरे हबीब दी सनाई चंगी लगती है फौत हो गए उम्मे जमील अबू लाब दे करूं मुंडा खड़का के ना कह लगी वो तेरा मुहम्मद कह लगी नबी पाक दी नस्ल मारी गई तौबा तो कर किए पुत्र फौत होया है मां ज़ैनब रुकिया उम्मे कुलसूम फातिमा और मां खतीजतुल कुबरा गम दे नाल नठाल ने ते एक ही कहती है वो तेरा मुहम्मद अल्लाह पाक आसमाना ते अल्लाह पाक देखन दिया इधर गम है उधर वो तेरा मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह पाक ने फरमाया ऐ मेरे मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की होया तुहाडे पुत्र फौत हो गए इन्ना आतैना कल कौसर मैं तुहानू उम्मत कसीर दवांगा एक औदे कौसर मैना है तो दूसरा मैना की है कसीर उम्मत ते तू दो पुत्रां नूं रोंदा फिरना है जिन्ना चिर तक मेरी खुदाई है उन्ना चिर तक तेरी मुस्तफाई रहेगी इन्ना आतैना कल कौसर फसल्लि रब्बिका वन्हर ए मेरे हबीब मुहम्मद सल्लल्लाहु सल्लम मैं तेरे ते इनाम कीता है तू हुन नमाज पढ़ ते कुर्बानी कर कुर्बानी कितनी नेमत है कुर्बानी वास्ते इसार जरूरी है फिर कुर्बानी होती है अगर इसार ना हजरत होए कुर्बानी अपने मकाम नहीं पहुंच सकती
कुर्बानी कर तो पहले इशार और जज्बा इशार होना चाहिए, जिवें मेरे तेरे पैगंबर मुहम्मद सहाबा अपना आराम दूसरे की नजर कर देंगे, ये इशार है। जो इत बंदा आ जाए फिर कुर्बानी है, फिर कुर्बानी का मजा है। गल इनी बड़ी है जिड़ी मैं तुम सुना दिती है। अल्लाह पाक उस मरहूम का बूटा लाया ता कियामत नूं कायम दायम रखे, और तुहानू लोकां नूं इहदी आबयारी करन दी तौफीक अता फरमाए, और बड़ी हिकमत नाल बड़ी दनाई नाल उदो इला सबील रब्बी का बिल हिकमा वल मौइज़तिल हसना सामने रख के गुफ्तगू करया करो, क्योंकि रब दे कुरान की गल करनी है, नबी पाक दे फरमान की गल करनी है, किते अपनी बोली का रला ना विच आ जाए। जे अपनी जात का रला आ गया, याद रखो तबलीग नहीं सही, तबलीग वो तबलीग नहीं, तबलीग वो तबलीग है जिथे मकसूद रब की रजा होए और मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत पाक होए। अल्लाह ने जिंदगी दिती सेह दिती, इंशाअल्लाह तबलीग का अंदाज दसांगे किस तरह करनी है, किस तरह होनी चाहिए है। अल्लाह तौफीक अता फरमाए। हुण तुहाडे सामने शेरे पंजाब हजरत मौलाना मंजूर अहमद साहब तशरीफ लियांदे ने, बयान करदे ने, नारा मारो ने कोई नारा तकबीर। हाली मैनू मजा नहीं आया, तकबीर का नारा मारना ये कुरान तो फर्ज है। या अय्युहल मुद्दस्सिर कुम फअंजिर रब्बका, इस वास्ते ये इबादत है। नारा तकबीर, वेला तू गोडे फड़ के बैठा है, मैं ओदा बैठा है, चाहिए मैनू सी फड़ने, सतरिया बतरिया हो गया मैं। नारा तबलीग, नारा रसालत मुहम्मद रसूलुल्लाह, ये मेरे शेखुल कुरान का नारा सी। नारा तौहीद अल्लाह, नारा तौहीद अल्लाह, नारा रसालत मुहम्मद रसूलुल्लाह, ये शेखुल कुरान का दुआ ही इबादत है। बेशक अद्दुआ मुखल इबादत, तमाम इबादतों का मकसद दुआ है। बेशक किन्ने फरमाया मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्योंकि मौलाना फरमा रहे सन नबी पाक की पसंद अल्लाह एक नेमत है। अद्दुआ सिलाहुल मोमिन, मोमन का हथियार नमाज है, दुआ है। इस वास्ते बेलियो सजनों धियो भैनों दुआ करो, साढ़े मुल्क दे अंदर इस्लामी राज आ जाए। सच्ची गल है, मैं छठी जमात का तालिब इलम जो पाकिस्तान बनया, मैं वो हालात अखरा ना देखे, ढेर लगे लाशों दे, एदी बड़ी कीमत दिती है। अल्लाह जानता है वारियां दा उजड़ जाता है अगर एदी कीमत इस्लाम ना होती। अल्लाह जो कुछ इहदे नाल होया है ना, अल्लाह अल्लाह इत्थे कुछ ना रहिंदा। अल्लाह इत्थे इस्लाम दा बोलबाला बा फरमा दे। साडे बड़े भाई भाई अहमद अली साहब रहमतुल्लाह अलैह दी कबर अल्लाह नूर नाल मुनव्वर फरमा, होर मेरे साथी अजीज सारे दी अल्लाह नेक मुरादा पूरियां फरमा।
नाल नाल एक अर्ज करा दारुल उलूम रहमानिया लिल बनात दारुल उलूम रहमानिया ये तकरीबन 45 साल तो दीन का काम कर रहा है। साढ़ा 44 जलसा है, इतना मदरसा पुराना कोई नहीं, हाल ही भी जिंदा है, अल्लाह जिंदा रखे। इस वास्ते अपनिया बच्चिया खसूसन कुरान हदीस के नाल नाल घर बैठिया बीए एमए तक तालीम हो जाती है। जेड़ा वफाकुल मदारिस है ना उन्हूं एमए दे बराबर पंजाब यूनिवर्सिटी ने तस्लीम किया है। अलहम्दुलिल्लाह हर साल इम्तिहान होंदे ने, उत तो फायदा उठाना चाहिए तो साड़ी नजात का जरिया बने अपने बच्चों नूं हिफ्ज़ुल कुरान और नाज़रा पढ़ाओ। इंशाअल्लाह एक बहार होगी। मौलाना फरमा रहे सन शेखुल कुरान के कदमों के अंदर मेरी कबर, माँ के कदमों च मेरी कबर, क्यों ना जन्नत बने। आमीन। इस वास्ते बेलियो सजनो बूटे तैयार करो, बच्चियां तैयार करो, कर कर अल्लाह का दीन पहुँचाओ। अल्लाह का दीन पहुँचावन की तुहानूं अल्लाह तौफीक अता फरमाए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। हम्दन कसीरन तय्यिबन मुबारकन फी। اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. يا حليم يا كريم اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اے اللہ ساری روحانی جسمانی بیماریاں دور فرما. اے میرے اللہ اس گاؤں دے اندر جتنے بھی ساتھی تیاں بہن بچے بیمار نے اللہ سب نو شفائے کاملہ نصیب فرما. یا اللہ سارے دے عزیز ਧੀਆਂ ਭੈਣਾਂ ਬੱਚੇ ਜਿਤਨੇ ਵੀ ਫੌਤ ਹੋ ਚੁੱਕੇ ਅੱਲਾ ਤੇਰੇ ਹਜ਼ੂਰ ਦੇ ਅੰਦਰ ਪਹੁੰਚ ਚੁੱਕੇ, ਅਗਰ ਗੁਨਾਹਗਾਰ ਸਨ ਤੇ ਮੁਆਫ ਫਰਮਾ ਦੇ ਅੱਲਾ, ਮੁਆਫ ਫਰਮਾ ਕੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਕਬਰਾਂ ਨੂੰ ਜੰਨਤ ਦੇ ਬਾਗ ਬਣਾ ਦੇ। ਅੱਲਾਹੁਮਾ ਗਫਿਰ ਲੀ ਵਲੀ ਵਾਲਿਦਈਆ ਵਲਿਲ ਮੂਮਿਨੀਨ ਵਲ ਮੂਮਿਨਾਤ ਵਲ ਮੁਸਲਿਮੀਨ वल मुसलिमात। ए मेरे अल्लाह जीती पैन दी रोज औलाद नेमत खाली अल्लाह उन्होंने औलाद नसीब फरमा। अल्लाह साढ़े सारिया दे अल्लाह साढ़े सारिया दिया नेकाजत पूरिया फरमा। अल्लाह ने जरूरत पूरिया फरमा। अल्लाह ने करादे पूरे फरमा। अल्लाह साढ़े मुल्क दे अंदर इस्लाम दा बोल बाला फरमा। अल्लाह मेरे मुबलगा ने जो बयान फरमाया, मेरी जमात आदल गणदी ने जो प्यार फरमाया, अल्लाह इन्हां दा बयान करना, अल्लाह इन्हां दा प्यार करना कबूल मंजूर फरमा। अल्लाह इन्हां उत्ते अपनी रहमत फरमा। अल्लाह साढ़े उत्ते अपना फजल फरमा। रब्बना तकब्बल मिन्ना इन्नका अंत समी وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وصحابه اجمعين برحمتك يا رب الراحمين.